अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, जनाब की हाल चाल ठीक ठाक हो। साढ़े कबूतर चोरी हो गए ने, चौधरी मोइन नवाज घुमन साहब दे। देखो ए कबूतर एक जख्मी कर गए ने, ए दो बचे जे, ठीक है। ए एक बच्चा छड़ गए ने, पूरा कमरे लै गए ने कोई कट के, नाल दे खुडे च भी लै गए ने कट के, इधरों भी लै, इधर एक छड़ गए ने।